इसकी वजह से फ्रेंड्स आज का हमारा टॉपिक वूपिंग कफ के बारे में है। वूपिंग कफ को काली खांसी परट्यूसिस के नाम से जाना जाता है और वूपिंग कफ बच्चों में ज्यादा होता है। यह एक इन्फेक्शियस डिजीज है जो बार बार खांसी आती है, लंबी आवाज के साथ सांस आती है और यह बाइटेला परटूसिस एक बैक्टीरिया है उसके कारण फैलता है। यह इन्फेक्शियस रोग 5 वर्ष से कम उम्र के बच्चों में ज्यादा पाया जाता है और यह सर्दी में ज्यादा होता है। इसमें बलगम, थूक या रोगी के द्वारा इस्तेमाल किए हुए समान वस्तु के प्रयोग करने से फैलता है या फिर कम जगह में अधिक लोगों के एक साथ रहने से भी ये रोग ज्यादा फैलता है। एक रूम में 5, 6, 7 लोग जिस पेशेंट को वूपिंग कफ है उसके साथ सोने से, उसके साथ खाने से, उसके प्रयोग किए हुए सामान वस्तु को प्रयोग करने से भी वूपिंग कफ फैलता है, जो बोइटेला परटूसिस बैक्टीरिया है उसके वजह से ये इन्फेक्शन है। इसमें स्टार्टिंग में नाक से पानी बहता है, छींकें आती हैं, हल्का बुखार होता है, भूख नहीं लगती है, कभी कभी खांसी उठती है और धीरे धीरे ये एक दौरे के रूप में बढ़कर रात के समय ज्यादा आती है और 1 से 2 हफ्ते के बाद खांसी का दौरा जल्दी जल्दी आने स्टार्ट हो जाता है, जिसे लैरिंजियल स्पाज्म के कारण दम घुटने लगता है। रोगी खांसी के बाद लंबी सी हूफ की आवाज के साथ सांस लेता है और खांसी के दौरे के समय बच्चा उल्टी भी कर सकता है। कभी कभी उसको यूरिन और टॉयलेट निकल जाता है और नाक से खून भी आता है। खांसी के दौरे के टाइम बच्चा जीभ भी काट लेता है। दौरे के बाद कफ नाक या मुंह से निकलता है, जिसमें बच्चा थका हुआ या डिहाइड्रेटेड फील करता है। वूपिंग कफ का टाइम पीरियड 4 वीक होता है। अगर उससे ज्यादा जा रही है तो स्पूटम टेस्ट कराना चाहिए। ये धुआं से, धूल मिट्टी से भी इसका दौरा पड़ सकता है, धुएं से और धूल मिट्टी के संपर्क में आने से। और वूपिंग कफ होने के बाद पेशेंट को जो कॉम्प्लिकेशंस हैं और बढ़ सकते हैं अगर उसका ट्रीटमेंट ना किया जाए। ब्रोंकायोनिमोनिया, न्यूमोथोरैक्स, सर्जिकल एम्पाइमा, उल्टी लगना या खून की उल्टी आना, आंख में खून आना या हर्निया, क्योंकि खांसते टाइम आते खिंच जाती हैं, इंटेस्टाइन्स खिंच जाती हैं, जिसकी वजह से वूपिंग कफ में हर्निया भी हो सकता है। इसके लिए फ्रेंड्स स्पूटम टेस्ट करा सकते हैं, चेस्ट एक्सरे करा सकते हैं और पेशेंट को बहुत सी चीजें ध्यान रखना है। लिक्विड डाइट ज्यादा से ज्यादा देनी है। तला हुआ या घी या ऑयली फूड बिल्कुल नहीं देना है। अगर बड़ों को वूपिंग कफ की शिकायत हो गई है तो उनको स्मोकिंग अवॉइड करानी है। इन्फेक्शंस को रोकने के लिए आपको पेशेंट को गर्म पानी को ठंडा करके देना है। और फ्रेंड्स, चेस्ट पे सिकाई कर सकते हैं और इलेक्ट्रो होम्योपैथी में वूपिंग कफ के लिए
अगर सूखी खांसी लग रही है तो बी ही देंगे, अगर बलगम आ रहा है तो जी देंगे, अगर बच्चे को खांसी है तो P3 देंगे और बड़े को है तो P4 देंगे। 5 to 10 drops per 2 hour, half cup water। हाफ कप हॉट वाटर में जैसे चाय पीते हैं सिप सिप करके, ऐसे देना है। और चेस्ट पर का कंप्रेस करना है। आपके सामने बहुत मिरेकल रिजल्ट्स हैं। फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक वूपिंग कफ के बारे में था। कल फिर दोबारा मिलेंगे अदर किसी टॉपिक पे। जय मैटी, जय भारत।